नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर नगेंद्र यादव है। आज मैं आपको बताऊंगा एयर सैक माइट इन्फेक्शन इन बर्ड्स। इस बीमारी में बर्ड्स का जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट नोज से लेकर लंग्स तक सबसे ज्यादा इन्फेक्टेड होता है। नोज से लेकर लंग्स तक पैरासाइट्स पाए जाते हैं। पैरासाइट्स की मात्रा कितनी है इस पे डिपेंड्स की सीवियरिटी डिपेंड करती है। यदि नंबर ऑफ पैरासाइट्स कम है तो बर्ड्स में आपको सिम्टम्स देखने को नहीं मिलेंगे। बर्ड्स के अंदर रेस्पिरेटरी सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। कैनरीज, गोल्डन फिंचेस और बजरीज और लव बर्ड्स, ये जो पक्षी हैं सबसे ज्यादा एयर सैक माइट इन्फेक्शन से प्रभावित होते हैं। कि बर्ड्स अपना मुंह बार बार खोल के लंबे लंबे सांस लेता है, जिसको हम CRD यानी क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज के नाम से भी जानते हैं। हमें लगता है कि ये रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, लेकिन वास्तव में बर्ड्स के रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स के अंदर पैरासाइट्स प्रेजेंट्स होते हैं। अब पैरासाइट्स की मौजूदगी की वजह से ही बर्ड्स को सांस लेने में काफी दिक्कत होती है। मुंह खोल के काफी लंबे लंबे सांस लेता है, और बर्ड्स के मुंह से जब लंबे लंबे सांस लेता है तो क्रिकलिंग साउंड्स यानी ऐसी आवाज आती है जैसे सीटी की आवाज हो, विस्लिंग साउंड्स। सिम्टम्स एंड टाइप। सिम्टम इस बात पर डिपेंड करते हैं कि बर्ड्स कितना सीवियरली इन्फेक्टेड है पैरासाइट से। यदि माइल्ड इन्फेक्टेड है पैरासाइट्स के द्वारा तो बर्ड्स में आपको ये सिम्टम्स देखने को नहीं मिलेंगे। यदि आपका बर्ड सीवियरली इन्फेक्टेड है पैरासाइट से तो आपको रेस्पिरेटरी सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। सबसे ज्यादा इसमें जो मेन सिम्टम्स होता है ब्रीदिंग प्रॉब्लम। पैरासाइट्स के इन्फेक्शंस के तुरंत बाद बर्ड्स में सबसे ज्यादा रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम, यानी बर्ड्स को सांस लेने में काफी दिक्कत होनी चाहती है। ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स, विस्लिंग एंड क्रैकलिंग साउंड्स, यानी बर्ड्स जब अपना मुंह खोल के लंबे लंबे सांस लेता है तो आप उसको यदि आप ध्यान से सुनेंगे तो उसके सांस के अंदर से आपको सीटी की आवाज सुनाई देगी, जैसे विस्लिंग और क्रैकलिंग साउंड। ओपन माउथ ब्रीदिंग। नंबर ऑफ पैरासाइट्स की अधिकता के कारण बर्ड्स को सांस लेने में काफी दिक्कत होती है। बर्ड्स जो है मुंह खोल के लंबे लंबे सांस लेता है। बॉबिंग ऑफ द टेल। बर्ड्स को सांस लेने में काफी दिक्कत होती है, और जब सांस लेने में काफी दिक्कत होती है तो बर्ड्स जब मुंह खोल के सांस लेता है तो अपनी टेल को बार बार ऊपर नीचे करता है। इसको बॉबिंग ऑफ द टेल बोलते हैं। एक्सेसिव सेलिवेशन। सांस लेने में दिक्कत होने की वजह से बर्ड्स अपना मुंह खोल के जब सांस लेता है तो आप देखेंगे कि एक्सेसिव सेलिवेशन, बर्ड्स के मुंह से काफी लार गिरनी शुरू हो जाती है। ये कुछ मेरे बताए हुए सिम्टम्स थे जिनको यदि आप अपने बर्ड्स में नोटिस कर सकते हैं तो आप ये डायग्नोस कर सकते हो कि आपका जो बर्ड्स है एयर सैक माइट इन्फेक्शन से प्रभावित है। आप अपने बर्ड से एक्सरसाइज कराते हो या एक्सेसिव हैंडलिंग करते हो, बर्ड्स को बार बार पकड़ने की कोशिश करते हो, उन कंडीशंस में भी ये सिम्टम्स काफी वर्स हो जाते हैं। यानी बर्ड्स के अंदर ये सिम्टम्स एकदम अचानक बढ़ जाते हैं। ट्रीटमेंट। जैसे ही आप कोई एयर सैक माइट इन्फेक्शन के बताए हुए सिम्टम्स में से आपको नोटिस करते हो, तुरंत आप अपने बर्ड्स को वेटरी डॉक्टर के पास ले जाए। डॉक्टर के द्वारा ओरली मेडिकेशंस या इंजेक्टेबल के द्वारा पैरासाइट्स का ट्रीटमेंट करवाइए। यानी जो आपके पैरासाइट्स रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में बर्ड्स में है उनका आप ट्रीटमेंट करवाइए। आप अपने बर्ड्स का अर्ली डायग्नोसिस कर लेते हैं सिम्टम्स के द्वारा, और उसको आप टाइम पे मेडिकेशन करवा लेते हैं तो आपका बर्ड्स इस बीमारी से बच भी सकता है। यदि आप पक्षियों से संबंधित किसी और बीमारी के बारे में जानने रहते हैं या आपका कोई सुझाव है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।